लायर बर्ड यह एक विचित्र प्रकार का पक्षी है जो ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है। इस पक्षी की खास बात यह है कि इसे नकल करने में महारत हासिल है। यह पक्षी दूसरे पक्षियों के गाने, कुत्तों के भौंकने, चिड़िया के चहचहाने, शेर के दहाड़ने आदि की हूबहू नकल कर सकता है। यही नहीं, यह पास से गुजरने वाली कारों, बसों, ट्रकों के हॉर्नों की आवाज़ भी आसानी से निकाल सकता है। क्या इससे पहले तक आपको ये फैक्ट पता था? यदि नहीं तो ऐसी जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।